भाई भी दुबई जा करके मस्त। अली भाई कौन कौन सी गाड़ियां फाइनल करवा रहे हो? मैक्लारेन 720S एंड सुपरा MK4। ये दोनों गाड़ियों की रिस्पॉन्सिबिलिटी गाइस अली भाई की है। अली भाई ने प्रॉमिस कर दिया है। एंड हमें सेम वो ऑरेंज वाली मिल चुकी है ना, MK4 ऑरेंज सेम मिल चुकी है ना। हाँ वो तो जाके देखना है और टेस्ट ड्राइव लेके रेडी है गाड़ी। और एक और ऑरेंज सरप्राइज है ना। इतने सारे बॉम्ब ड्रॉप हो रहे हैं ना, बट एट द सेम टाइम मैंने सोचा कि मैं 2 दिन बॉम्बे में क्या करूँगा, घर चले जाता हूँ। बहुत दिनों से घर वालों से भी नहीं मिला था। आई नो बहुत ज़्यादा टाइट शेड्यूल है गाइस, चीज़ें मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, बट एट द सेम टाइम मेरे को फैमिली को भी टाइम देना है।